चलो गाइस, आज हम जाएंगे दहीसर। नो कूलिंग का कंप्लेंट है। रास्ते का मजा लेते लेते हम जा रहे हैं। और इनके एसी में E6 आ रहा है, कूलिंग बिल्कुल नहीं हो रहा। और हमने सभी चेक किया, वायरिंग में सभी चेक करके, ढक्कन खोल के सब चेक करके, इसका पीसीबी का लगा प्रॉब्लम, पीसीबी हमने खोलने लगे। और मैंने लिया नया पीसीबी, एसी में नया पीसीबी लगाने के पैक कर दिए। और हमने पीसीबी लगा के एक बार इसको बाहर से चेक भी किया, कुछ लाइट तो ब्लिंक नहीं कर रहा है, प्रॉपर चल रहा था। हमने आउटडोर पैक करना चालू कर दिया। आउटडोर पैक करके और ये एसी अच्छे चालू हो गया, कूलिंग अच्छे से करने लगा।